अपने काव्य पाठ के लिए बुलाया गया। मैं जिस विधा में गाती हूँ और लिखती हूँ बोलती हूँ वो गज़ल कहलाती है, लेकिन यहाँ आपको बोर करने लगेगी गज़लें। तो कुछ मुक्तक और कुछ चंद पंक्तियाँ मैं अपनी कविता के जरिए आप लोगों तक पहुँचाना चाहूँगी। एक अनोखा प्रयोग जरूर मैंने आज किया है कि पहली दफ़ा मैं राजस्थानी भाषा के कुछ दोहे पढ़ना चाह रही हूँ। आशीर्वाद चाहती हूँ सभी प्रबुद्धजनों का कि अपनी जो मायर भाषा का सुख हमें मिलता है, जो आगे तक नहीं पहुँच पा रहा है, हम कोशिश करें कि अपनी भाषा को गति प्रदान करें एक एक हाथ के सहयोग से। सड़क सुरक्षा सप्ताह के तहत देखिए एक दोहा। जाजम पर बैठ ल्या आओ करा विचार, जाजम पर बैठ ल्या आओ करा विचार, एक्सीडेंट रे कारणे थे काई जिम्मेदार, थे काई जिम्मेदार। देख भाड़ कर चाल श्याम राखानी का ध्यान, देख भाड़ के चाल श्याम राखानी का ध्यान, रक्षा मिल खारी करा मिन खारो सम्मान कबीरा, मिन खारो सम्मान। इसी बीच देखिए जल के महत्ता पर बताते हुए वही एक दोहा। जल री महिमा गारिया सगला संत सुजान, जल री महिमा गारिया सगला संत सुजान, इब तो मैं पहचान लिया बूंद बूंद रोमान, बूंद बूंद रोमान। इको कम करो इसका थोड़ा सा। और देखिए माँ एक बहुत बड़ा छोटा सा शब्द लेकिन अथाह भंडार अपने में समेटे हुए। माँ पर क्या कविता लिखूं, शब्द हुआ है मौन, माँ तो कुदरत रूप है, माँ से बढ़कर कौन, माँ से बढ़कर कौन। फिर वही सिर की सुरक्षा हेलमेट के जरिए हम सभी ध्यान रखें। या भी पक्की धार ल्यो जद दो पैयारो सार, बिन हेलमेट के चालनो करनो छे धिकार, करनो छे धिकार। और देखिए सड़क सुरक्षा के जरिए चंद कविता की कुछ लाइनें। सड़क सुरक्षा की खातिर हम उत्सव आज मनाएंगे, सड़क सुरक्षा की खातिर हम उत्सव आज मनाएंगे, नियमों की अनदेखी के सबको दुष्परिणाम बताएंगे, नियमों की अनदेखी के सबको दुष्परिणाम बताएंगे।
बनाएंगे। नियम बड़ा ट्रैफिक अपना कर जीवन सुखद बनाएंगे। और देखिए, मातृशक्ति को समर्पित, जैसा कि आज शासन और प्रशासन का भी ध्यान बालिकाओं की ओर, उनके विकास की ओर गया है, उन्हीं के लिए एक मुक्तक। नहीं किसी से डरना है, मस्तक ऊंचा रखना है। नहीं किसी से डरना है, मस्तक ऊंचा रखना है। जिनके सबब उजाला